जो कुछ भी मुझ नाचीज के लिए कहा, ये इनकी मोहब्बत है, इनका बड़कपन है। वैसे मैंने हमेशा से अपने सीनियर्स का अदब किया है और करना भी चाहिए। बड़ी मेहनत होती है एक फन को पेश करने में। बस ये दुआओं का काम है। मैं समझता हूँ कि मेरे मरहूमैन वालिदैन की दुआएं हैं मेरे साथ, वरना गाना बजाना तो कुछ भी नहीं आता साहब। बस आप लोगों की मोहब्बत क्या आप लोग सुन लेते हैं मुझे। गजल अभी आपने बहुत प्यारी सुनी और उससे पहले अशार भी आपने सुने कि जब भी मिलते हो मुस्कुराते हो, इतनी खुशियां कहां से लाते हो। अभी मुझे थोड़ी देर बर्दाश्त कर लीजिए आप। अभी आपने कहा था ना परवीन जी, जब भी मिलते हो मुस्कुराते हो, इतनी खुशियां। जरूरी नहीं कि जो मुस्कुराता हो वो खुश भी हो। मुस्कुराहट मेरे जख्मों को छुपा लेती है। वो वैसे ही गजल पढ़ने का मूड था, लेकिन हमीद ने ख्वाजा साहब का नाम लेके इमोशनल कर दिया मुझे। लेकिन मैं गजल सुनाने वाला था। मुस्कुराहट मेरे जख्मों को छुपा लेती है, ये वो चादर है जो ऐबों को छुपा लेती है। इस तरह मैंने तेरा राज छुपाया सबसे, जिस तरह घास जमीनों को छुपा लेती, जिस तरह घास जमीनों को छुपा लेती है। सजा भी खूब मिली तुमसे दिल लगाने की, सजा भी खूब मिली तुमसे दिल लगाने की। खटक रहे हैं निगाहों में हम जमाने की, गमों की गोद में पलकर जमा हुए हैं हम। हमें तो गम में भी आदत है मुस्कुराने की, हमें तो गमों में भी आदत है मुस्कुराने की। दोस्त होते हैं अमूमन बेवफा मालूम था। सागर, दोस्त होते हैं अमूमन बेवफा मालूम था, आप भी उन दोस्तों में हैं ये क्या मालूम था। मेरी बर्बादी पे तुम भी हंस दिए दुनिया के साथ। अरे कम से कम तुमको तो सारा माजरा मालूम था। लेकिन कभी हंसते हंसते न रोने लगो तुम, कभी हंसते हंसते न रोने लगो तुम। ये दिल के जले को रुलाने से पहले, कभी हंसते हंसते न रोने लगो तुम। ये दिल के जले को रुलाने से पहले, कभी हंसते हंसते न रोने लगो तुम। ये दिल के जले को रुलाने से पहले। बहुत हसीन मतला आपने सुना था मेरी सीनियर से, परवीन रंगली जी से। चांद से दिल लगा के देख लिया, मगर मैं मायूस हो गया। खुद को पागल बना के देख लिया, चांद से दिल लगा के देख लिया, लेकिन मैं मायूस हो गया। क्यों? कभी हंसते हंसते न रोने लगो तुम, ये दिल के जले को रुलाने से पहले। परवीन जी, जरा मेरे बारे में भी सोच लेना, जरा मेरे बारे में भी सोच लेना। किसी और से दिल लगाने से पहले जरा मेरे बारे में भी सोच लेना। किसी और से दिल लगाने से पहले
का पहला शेर समाप्त करें। यही है खुदा को भी मंजूर शायद, यही है खुदा को भी मंजूर शायद, यही है मोहब्बत का दस्तूर शायद, यही है मोहब्बत का दस्तूर शायद, अजी यही है खुदा को भी मंजूर शायद, यही है मोहब्बत का दस्तूर शायद, किसी और दुनिया में वो बस गए हैं, किसी और दुनिया में वो बस गए हैं, मेरे दिल की दुनिया बसाने से पहले किसी और दुनिया में वो बस गए हैं, मेरे दिल की दुनिया बसाने से पहले किसी और दुनिया में वो बस गए हैं, मेरे दिल की दुनिया बसाने से किसी और दुनिया में वो बस गए हैं, मेरे दिल की दुनिया बसाने से। आपने मरहूम कैसरुल जाफरी के बहुत हसीन मिसरे सुने मोहतरमा से कि छुप छुप के एहतमाम में सफर का पता चला, वो मर गया तो उसके हुनर का पता चला, एक एक फूल जब के उड़ा ले गई हवा उस दिन बहार को मेरे घर का पता चला। अब आइए ये भी कैसरुल जाफरी हैं, कहते हैं कि जिंदगी भर को दिल उजड़ता क्यों और मिलना होता तो वो बिछड़ता क्यों, दोस्ती टूटने का रंज न कर, जड़ जो होती तो पेड़ उखड़ता क्यों, दोस्ती टूटने का रंज न कर, जड़ जो होती तो पेड़ उखड़ता क्यों। और ये भी मरहूम कैसरुल जाफरी हैं, कहते हैं कि शोर दिल में बपा ही रहता है, कुछ न कुछ टूटता ही रहता है, अरे जान दे दे कोई किसी के लिए, बेवफा बेवफा ही रहता है, किसी और दुनिया में वो बस गए हैं, मेरे दिल की दुनिया किसी और दुनिया में वो बस गए हैं, मेरे दिल की दुनिया बसाने से पहले। बड़ा हसीन शेर, मेरी जान आ गई महफिल में फिर, बड़ा हसीन शेर, इस गजल का ये शेर मुझे पसंद है। मोहब्बत थी आके हवस की थी मस्ती, मोहब्बत थी आके हवस की थी मस्ती, ये मजबूरियां थी या मतलब परस्ती, ये मजबूरियां थी या मतलब परस्ती। मरहूमा परवीन शाकिर बहुत प्यारी शायरा थी। मरहूमा परवीन शाकिर कहती है कि एक एक सांस मेरे लिए कत्लगाह थी, एक एक सांस मेरे लिए कत्लगाह थी, मेरा गुनाह ये था कि मैं बेगुनाह थी, मैं चाहती थी रूह उसे सौंप दूं मगर उस आदमी की सिर्फ बदन पर निगाह थी, मोहब्बत थी आके हवस की थी मस्ती, ये मजबूरियां थी या मतलब परस्ती, क्या बीतेगी नाजुक से फूलों पे जालिम, क्या बीतेगी नाजुक से फूलों पे जालिम, न सोचा चमन को जलाने से पहले, क्या बीतेगी नाजुक से फूलों पे जालिम, न सोचा चमन को चमन को जलाने से पहले, क्या बीतेगी नाजुक से फूलों पे जालिम, न सोचा चमन को जलाने से पहले।
देखिए साहब, ये शेर जो मैंने पढ़ा, मोहब्बत थी या कि हवस की थी मस्ती, ये मजबूरियां थी या मतलब परस्ती। वो मजबूर औरत जिसे शौहर अपने जलाल में आकर अपनी जिंदगी से बेदखल कर रहा है, मासूम बच्चों की तरफ भी नहीं देख रहा है, उसे अपनी जिंदगी से बेदखल कर रहा है, वो मजबूर औरत कहती है कि अभी तो करनी है फूलों की देखभाल मुझे, अभी तो करनी है फूलों की देखभाल मुझे, खुदा के वास्ते गुलशन से मत निकाल मुझे, मैं एक कांच की गुड़िया हूं टूट जाऊंगी, यूं खेल खेल में बेवजह मत उछाल मुझे। आइए गजल का एक और हसीन शेर आपकी नजर। परवीन जी ने खाकसार के लिए, अजीम के लिए जो कुछ भी कहा, ये इनके मोहब्बत का मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूं। और इन्होंने जो कुछ भी कहा, बेशक आज के दौर में हम फनकारों की दुनिया में हम देख रहे हैं कि लोग जब भी मिलते हैं बनावट से, सियासत से, चापलूसी से, मिलावट होती है उनकी मोहब्बत में। और ये सब चीजें मेरे पास नहीं है, इसलिए बहुत बदनाम हूं मैं। बहुत बदनाम हूं कव्वाली फिल्म में, इसलिए कह रहा हूं हिनूस भाई, मिलो रोज मुझसे शिकायत नहीं है, मगर मेरी तुमको नसीहत है इतनी, मगर मेरी तुमको नसीहत है इतनी, मगर मेरी तुमको नसीहत है इतनी, मिलो रोज मुझसे शिकायत नहीं है, मगर मेरी तुमको नसीहत है इतनी, जरा अपना दामन हिफाजत में रखना, जरा अपना दामन हिफाजत में रखना, मेरे घर में रोज आने जाने से पहले, जरा अपना दामन हिफाजत में रखना, मेरे घर में रोज आने जाने से पहले, जरा अपना दामन हिफाजत में रखना, मेरे घर में रोज आने जाने से पहले। कम उम्र के बच्चे मोहब्बत को समझते नहीं है, मोहब्बत करते हैं, समझते नहीं है। शेर सुने रशीद भाई, शेर सुनना, तजुर्बा है, अच्छा खासा तजुर्बा है मोहब्बत का। मिलेंगे कहीं खार रुसवाइयों के, मिलेंगे कहीं खार रुसवाइयों के, उठेंगे कहीं शोले बदनामियों के, उठेंगे कहीं शोले बदनामियों के, मिलेंगे कहीं खार रुसवाइयों के, उठेंगे कहीं शोले बदनामियों के, इन्हीं रास्तों से गुजरना पड़ेगा, इन्हीं रास्तों से गुजरना पड़ेगा, मोहब्बत की बस्ती में आने से